Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. How are you? Hope you all are all right. Well done, excellent. Allah bless you all. So today we are going to start our lesson number 46. Unit number 4 is exercise, okay? Unit number 4, you know very well about first aid. And now you know very well about the meaning of first aid, that the first medical assistance or suddenly medical assistance is called first aid. So before going to start this exercise, we should focus on this. What is this? The theme of this chapter. First aid means responding to an emergency situation. Accidents happen always unexpectedly, but a life can be saved by having a basic knowledge of what to do. This is very much important, a basic knowledge what to do, what we have to do in emergency, okay? And knowing proper first aid procedures. Basic training in first aid skills should be taught in schools, in workplaces, and in general be learned by all, as it is mandatory to our modern and stressful life. So is theme ko dekhte hue aapne ek cheez zarur karni hai. It is suggestion to all of you ki apne school walon se kahe ki hame first aid ka course karwaye. First aid course karwaya jaye hame. Look at this, choose the correct answers. You know very well about the chapter ko recall kare apne mind mein, to dekhe if blood spurts or continuous flowing after continuous pressure dash, to kya hoga? Do first aid, apply gentle pressure with a clean cloth or seek medical assistance. Teen option mein se kya theek hai ki agar blood jo hai wo badi tezi se behta hai, bahar nikalta aur musalsal behta hai, musalsal dabao ke baad bhi, तो इन तीनों ऑप्शन में से क्या ठीक हो सकती है, सोचे और वो लगा दें. क्लियर? थॉरो क्लीनिंग रिड्यूसेस द रिस्क ऑफ डैश. अगर आप मुकम्मल सफाई करते हैं तो किस चीज का रिस्क कम हो जाएगा? खतरा टेटनस एंड इन्फेक्शन एंड टेटनस का, एलर्जी का या रैश का? डेफिनेटली इन्फेक्शन एंड टेटनस. क्लियर? इफ आ एंड डैश अपीयर्स, स्टॉप यूजिंग द ऑइंटमेंट. तो ऑइंटमेंट यानी कोई भी मरहम इस्तेमाल करना कब बंद कर देना चाहिए? जब आपके पास इन्फेक्शन शो हो, रैश या एलर्जी. क्लियर? रैश. क्लियर? चेंज द ड्रेसिंग एट लीस्ट डैश. कब कब बदलनी चाहिए? वीकली, हफ्ते बाद बदलनी चाहिए? ट्वाइस अ डे, दिन में दो मरतबा या डेली? एट लीस्ट कम अज कम डेली. क्लियर? ये आपको इसलिए नहीं बताया कि आपको आसान लगा होगा ये. Obviously, change the dressing at least daily. Band-aid or sticky plaster, वो जो छोटे-छोटे plasters होते हैं, are good for dressing small wounds हो सकते हैं, burns हो सकते हैं, fractures. So definitely A option is correct, wounds. Look at the answers. Look at these questions. You should not keep checking if the bleeding has stopped. Why? आपको क्यों नहीं चेक करना चाहिए? ब्लीडिंग रुक भी जाए तब भी अपने जख्म को बार बार चेक नहीं करना चाहिए. क्यों? नहीं पढ़ा था कि बार बार चेक करने से क्या होता है कि वो जो क्लॉट बना होता है उस जख्म के ऊपर, वो डिसलोज हो जाता है, खराब हो जाता है, डैमेज हो जाता है और ब्लीडिंग दोबारा से शुरू हो जाती है. तो दिस इज वेरी मच इंपॉर्टेंट, डोंट चेक इट अगेन एंड अगेन. चैप्टर के अंदर हमने क्वेश्चन पहले भी किया हुआ है, चैप्टर को रिकॉल करें, उसका आंसर अपने तौर पर उर्दू में बनाए और इंग्लिश में कन्वर्ट कर दें. व्हाई इज इट नेसेसरी टू कीप अवे सॉप फ्रॉम द वोंड? क्यों ये जरूरी है कि हम साबुन को असल जख्म की जगह से दूर रखें? क्योंकि वो साबुन जो है वो क्या करता है, जख्म को इरिटेट करता है और बात करें इन्फेक्शन भी कर देता है. हाउ इज एन एंटीबायोटिक क्रीम और ऑइंटमेंट गुड इन हीलिंग द वोंड? जख्म को मुंडमिल करने में एंटीबायोटिक और क्रीम या ऑइंटमेंट जो है क्यों ज्यादा अच्छी है? तो ये क्या ऑइंटमेंट और क्रीम जो है जख्म को ठीक करती है या फिर बॉडी के नेचुरल प्रोसेस को, प्रोसेस ऑफ हीलिंग को सही करती है, फास्ट करती है? तो ये आंसर इसका बनाइएगा. Why should you do if you are allergic to adhesive material used in most bandages? अक्सर पट्टियों के अंदर जो लेसदार मटेरियल इस्तेमाल होता है, कई लोग उससे एलर्जी होते हैं. अगर एलर्जी हो तो क्या करना चाहिए? अगर आपको उससे एलर्जी है तो क्या करें?
एडहेसिव फ्री मटेरियल यूज कर लें. व्हेन डू यू नीड टू सी अ डॉक्टर, कब डॉक्टर से मिलना चाहिए, डॉक्टर को कॉन्टेक्ट करना चाहिए, डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए. तो हमने ये देखा कि कुछ सिम्टम्स ऐसी हैं जो आपके वूंड के ऊपर आ जाएं, इन्फेक्शन आ जाए, रैश आ जाए, रेडनेस आ जाए, क्लियर. तो इस सूरत पे क्या करना चाहिए, इंक्रीजिंग पेन हो, ड्रेनेज हो, तो यू मस्ट कॉन्टेक्ट योर डॉक्टर. व्हाट शुड योर फर्स्ट एड किट कंसिस्ट ऑफ, वेरी मच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कि आपकी फर्स्ट एड किट में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए. हमने लास्ट टाइम भी एक डिटेल देखी थी उसकी, बनाई थी. यू मस्ट चेक इट अगेन एंड कीप इन योर माइंड. ओके, नाउ प्लेस एडवर्ब एट अप्रोप्रिएट प्लेस. व्हाट इज एडवर्ब, एडवर्ब इज क्वालिटी ऑफ वर्ब at the word which it has to modify the verb called adverb. So mostly मैंने आपको last time भी बताया था कि mostly ये आपके verb के बाद लगता है, या फिर जहाँ ज़्यादा अच्छा suit करो वहाँ लगा दे. I am happy when it is my birthday. अब always का adverb set करना हमने, कौन सी appropriate place है. I'm always happy. तो वर्ब के फौरन बाद लगा दे. व्हेन इट इज माय बर्थडे, माय ब्रदर गेट्स अप एट 6 o'clock फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे एंड ही गोज जॉगिंग. माय ब्रदर, अब ये वर्ब है तो उससे फौरन पहले, ऑफन गेट्स अप, क्लियर. ही वेंट टू द मार्केट लास्ट नाइट, तो ही वेंट टू द मार्केट, ये चूंकि एडवर्ब ऑफ टाइम है तो ये यहाँ एंड पे सूट कर रहा है. ही वेंट टू द मार्केट लास्ट नाइट, लास्ट नाइट ही वेंट टू द मार्केट इज आल्सो करेक्ट, बट मोस्ट सूटेबल इज ही वेंट टू द मार्केट लास्ट नाइट, क्लियर. हैव यू बीन टू हुंजा वैली, तो एवर का जो एडवर्ब है कहाँ पे सूट करेगा. हैव यू एवर बीन टू हुंजा वैली, बीन से पहले, क्लियर. द बर्ड वर चिरपिंग, ब्यूटीफुली का एडवर्ब कहाँ सूट करेगा. ब्यूटीफुली द बर्ड वर चिरपिंग, नो इट्स नॉट सूटेबल. द बर्ड वर चिरपिंग ब्यूटीफुली, एट द एंड इट्स सूटेबल. आई एम वेटिंग फॉर कालिद टू अराइव, आई हैव बीन वेटिंग फॉर ओवर 20 minutes. आई एम स्टिल वेटिंग, वेटिंग से पहले लग जाए तो ज्यादा अच्छा. आई एम स्टिल वेटिंग फॉर कालिद टू अराइव, स्टिल आई एम वेटिंग फॉर कालिद टू अराइव, लेकिन यहाँ पे यह ज्यादा सूट करता. आई एम स्टिल वेटिंग. आई सॉ ब्लाइंड बेगर इन द मार्केट, इन द मार्केट एडवर्ब ऑफ प्लेस, तो एट द एंड ही सूट कर रहा है. आई ही सा अ ब्लाइंड बेगर इन द मार्केट, क्लियर. सो सूटेबल जहां पे हो, मोस्टली तो वर्ब के करीब करीब होता है, क्योंकि बिकॉज ये वर्ब को मॉडिफाई कर रहा होता है, लेकिन ज्यादातर सूट और उसके अलावा जहां पे सूट करे उसके मुताबिक चलिएगा. लुक एट दिस एक्टिविटी अगेन, फाइंड द सूटेबल एडवर्ब टू रिप्लेस ईच एडवर्ब फ्रेज इन द फॉलोइंग सेंटेंसेस. इन सेंटेंसेस के अंदर वर्ब फ्रेजेस, एडवर्ब फ्रेजेस दिए हुए हैं, एडवर्ब फ्रेजेस, हमने इनको एडवर्ब में बदलना है, ठीक है. आवर टीचर वांटेड दैट वर्क टू बी डन विदाउट डिले, विदाउट डिले की देर किए बगैर, देर किए बगैर कि मानों में इसका एडवर्ब क्या होगा, इमीडिएटली, फौरी, जल्दी जल्दी, क्लियर. शी इज विदाउट डाउट द मोस्ट केयरिंग पर्सन आई हैव मेट, तो विदाउट डाउट अनडाउटेडली. द प्लांट फ्लावर्स वंस, दिस प्लांट फ्लावर्स वंस एवरी ईयर, वंस एवरी ईयर, तो एवरी ईयर के लिए क्या है, एनुअली यूज कर सकते हैं. तो एडवर्ब फ्रेज से हमने उसे एडवर्ब पे चेंज कर देना. यू शुड कंप्लीट द वर्ब इन अ वाइल, जल्दी जल्दी, शॉर्टली, कम वक्त में. द टू ओल्ड फ्रेंड्स मेट ईच अदर बाय एक्सीडेंट, accidentally कर सकते हैं, clear. So change all these adverb phrases into adverbs. Look at this activity also. Complete the missing letters in the word below to match the meanings given on the right. All these words have prefix dis. Dis का prefix इन सबके साथ लगना, जिससे एक नया word create होगा और उसको फिर बाद में हम sentences में बदलेंगे. देखें, to put out of place meaning ये दिए हुए हैं. इसके मुताबिक डिस लोकेट, डिस सेटिस्फाइड, डिस्ट्रैक्ट, डिसक्वालिफाई, डिसबिलीव, डिसअप्रूव, क्लियर, डिसअप्रूव. सो जब ये सारे लोग बना दें डिस के साथ, उनको फिर अपने सेंटेंसेस में बदलें. आप अपने टेक्स्ट में से हेल्प ले सकते हैं सेंटेंस बनाने की, रूटीन लाइफ से ले सकते हैं, डिक्शनरी से ले सकते हैं. ट्राई योर लेवल बेस्ट टू मेक
simple sentences with these words which you created with the help of prefixes. So prefixes and suffixes are very much important. If you want to enhance your vocabulary, it is considered that if you have commands and prefixes and suffixes, you can easily generate your own vocabulary. So must think about it. Okay, wish you all the best beta. Allah bless you all. Take care.